बैठे हैं आप सभी ट्रैक्टर के ऊपर। और ऐसा नहीं कि भाई जिन्होंने इनाम दिया वही बैठेंगे, आप लोग भी बैठ इनाम देकर बैठ सकते हैं, नहीं दिया हो तो। भाई आप लोग यहाँ आगे नहीं आए, पीछे चलो, पीछे हो जाओ यहाँ से भी। और अंदर किसी को नहीं आना है, जहाँ आप बैठे हो आपको वहीं से देखना है। तो भाई साहब यहाँ खड़े हैं, आप बैठे ट्रैक्टर के ऊपर। अरविंद सिंह जी बैठो। क्या हुआ? ट्रैक्टर तैयार है, कलाकार तैयार है। और ये आप सभी देख रहे हैं कितना वजन है ट्रैक्टर के अंदर और किस प्रकार ये ट्रैक्टर कलाकार के ऊपर चढ़ेगा और उतरेगा। वजन सारा ही कलाकार के ऊपर जाएगा। कोई नजरबंदी का काम नहीं है। ये आप लोगों को ऐसा लग रहा है कि ट्रैक्टर वैसे ही निकाल रहे हैं और आपको लग रहा है कि कलाकार के ऊपर चढ़ रहा है। नजरबंदी का काम हो तो जो भी टोट के हो तो कर लें। ये पहले चलता था नजरबंदी का काम। भाई साहब आप चलाओगे ट्रैक्टर, एक बोलने पे ट्रैक्टर को स्टार्ट करना है, 2 बोलने पे ट्रैक्टर में घेर डालना है और 3 बोलने पे निकाल देना। आप अपने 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 अंदर डर मत रखना। ये मत सोचना कि नीचे कोई आदमी पड़ रहा है, ठीक है। यह सोचना जैसे कोई ब्रेकर है और ब्रेकर को आपको पार करना है। आपको ध्यान ट्रैक्टर के ऊपर ही रखना है और आगे थोड़ा निकलने के बाद वही बंद कर देना, ठीक है। ट्रैक्टर ना तो धीरे चलाना ना स्पीड से चलाना, जैसे आप चलाते हो वैसे चला देना। बाकी बिल्कुल भी टेंशन मत लेना कि कलाकार को क्या होगा। वो कलाकार को जो भी होगा वो हम भुगतेंगे। वैसे भुगतेंगे क्या, कुछ होगा ही नहीं तो क्या भुगतेंगे, क्योंकि हमारा तो रोज का काम है। हर गांव में दिखाते हैं और 14 साल हमें हो गए करते करते। 2007 में घर से भागा था, अभी तक भागते जा रहा हूँ। लड़े हुए इसी घर नहीं हो, लिपट है। हाँ, ये ट्रैक्टर स्टार्ट करने के बाद लिफ्ट नहीं हो तो उसकी थोड़ी और उठा देंगे ना। वैसा थोड़ा ट्रैक्टर स्टार्ट करके लिफ्ट थोड़ा और ऊपर उठा दो, पाँव के टाइट पकड़ के रखना है, इधर उधर से जाना। ज्यादा भी मत उठाओगे तो ऊपर चढ़ जाएंगे पीछे वाले। आओ है ना। और
चालू शुरू। एक, दो, झटका मत देना है, और 3, जाने दो, जाने दो, जाने दो, जाने दो, बढ़ाओ, स्पीड बढ़ाओ, बढ़ाओ। कलाकार भी ठीक है। और कलाकार को खड़ा किया जा रहा है, भाई कलाकार एकदम ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। वजन नहीं ज्यादा। हेलो, और तालियां बजाएं सभी जोरदार कलाकार के लिए। आप लोगों ने देखा किस प्रकार ट्रैक्टर चला और कलाकार के ऊपर उतरा। और कल सुबह आपको 10 बजे आना है सभी को। भाई कल सुबह 10 बजे समाधि लगेगी।